मूड खराब पाकिस्तान हिंदुस्तान हिंदुस्तान जिंदाबाद अबूबा मुफ्ती अबूबा मुफ्ती पाकिस्तान मुर्दाबाद पाकिस्तान मुर्दाबाद सीए का गवर्नमेंट सीए का गवर्नमेंट पाकिस्तान मुर्दाबाद पाकिस्तान मुर्दाबाद गो तकसीर नहीं चलेगी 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 बीजेपी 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 नहीं चलेगी मैं तो शेर लगा नहीं चलेगी पाकिस्तान पाकिस्तान अबूबा मुफ्ती अबूबा मुफ्ती पाकिस्तान मुर्दाबाद पाकिस्तान मुर्दाबाद अबूबा मुफ्ती सीआर के गवर्नमेंट सीआर के गवर्नमेंट सीआर के गवर्नमेंट बल्कि यार समझा गुंडागर्दी नहीं चलेगी नहीं चलेगी नहीं चलेगी गुंडागर्दी नहीं चलेगी तानाशाही नहीं चलेगी तानाशाही नहीं चलेगी गुंडागर्दी नहीं चलेगी महबूबा एक काम करो काम छोड़ो राम करो महबूबा एक काम करो कुर्सी छोड़ो राम करो महबूबा एक काम करो कुर्सी छोड़ो राम करो निर्मल सिंह हाय हाय निर्मल सिंह हाय हाय कविंदर गुप्ता हाय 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 पाकिस्तान पाकिस्तान मुर्दाबाद पाकिस्तान मुर्दाबाद पाकिस्तान मुर्दाबाद मुंडे आ गया भारत माता की जय भारत माता की जय आदर मुन्ने हाँ जी सर माता जाने ने बोलियो ना इज्जत दस्या कि होया कि नहीं 2 मिनट होया पूरे पॉइंट में सुना सर पहले 2 मिनट जरा पूछ ले जी साले कि नहीं रोड वाले पाए 2 मिनट यार आप इधर बोल रहे हो चौक ना हो ना हां 10 बोले चौक ना हो चौक हमारे कोई टेंशन नहीं है चौक है टेंशन लो हमारे थोड़ा जा कोई गाली मारे चौक है टेंशन नहीं लो हमारे अजय भैया फोन करो थोड़ी देर करना हो विषय क्या मसला हुआ आपने क्यों रोड बंद किए हुए? रोड बंद नहीं किया सर, हम रास्ते में बैठे थे घर के पास, एक ट्रक आया लोड करके, बुकर वालों को दफा जाया तो जान के कहा, हमने गाड़ी रोकी, बोला उसको क्या लोड किया, बोलता हमने बिड्डू और बकरी लोड की। ठीक है, जब पहले हमने उसने हमको बोला भाई रास्ता ये नड वाला कहाँ जाता है, ठीक है, हमने बोला पहले गाड़ी चेक करो, उसकी गाड़ी चेक की, उसने डंगर लोड किए थे। ठीक है, फिर उसने हमको परमिशन दिखाई, बोलता ये थे गवर्नर और सुंभ वाले पुलिस वालों ने हमको परमिशन दी है काट के। ठीक है, हमने गाड़ी रोक ली। ठीक है, 2 हमने बच्चे और निकाल दिए उधर, गाय तो कोई नहीं, बच्चा है छोटा, कोई भी नहीं है। ठीक है, दूध वाला कोई नहीं है उसके लिए। ठीक है, फिर कोई आधा घंटा उधर परेशानी हुई, बंदे बंदे इकट्ठे हो गए। ठीक है, हमने गाड़ी रोक ली, फिर 3-4 पुलिस वाले आए गाड़ी लेके, उसने गाड़ी हमसे छीन कर बोलते पहले नड वाली चौकी पे भेज देंगे, फिर बोलते हमने उधर गाड़ी रोक ली। ठीक है, जब गाड़ी रोकी फिर उन्होंने सांबा भेजा, रास्ते में हमने सांबा में गाड़ी रोकी। ठीक है, फिर हमको एक पुलिस वाला बोलता, हमको नहीं पता वो अफसर है कौन है, एनक डाली है, बोलता हम लड़के पीछे चल जाओ नहीं तो कुछ और हो जाएगा। ठीक है, ये नहीं है पुलिस वाले हमको बोलते हैं, हमने कभी डंगर पकड़े हैं फिर हमको धमकी देते हैं।
इसका मतलब उन्होंने पैसे खाए हुए हैं। पैसे खाए हुए हैं। फिर भी हम उनके पीछे गए, फिर भी हम उनके पीछे गए, फिर भी उन्होंने पुलिस वालों ने हम लड़कों को भगाया। ठीक है, भगाया, गाड़ी साइड पे लगा ली है। ठीक है, गालियां बहुत निकाली उसने। ठीक है, पुलिस वालों ने बहुत गालियां निकाली, बोलते हमारे पास सब कुछ है। ठीक है, आप क्या डिमांड करते हैं? ठीक है, हम डिमांड यही करते हैं कि हमारे पकड़ रखे हैं, वो हमको छोड़ दो। जो भेड़ बकरी जो गाय गई है उस ट्रक में, ठीक है, वो इधर सांबे चौक में आ जाए, हम चले जाएंगे। हमको गाड़ी अब वो लोड गाड़ी चाहिए। ठीक है, हमने देख लिया, बोल रहे हैं कि भेड़ बकरियां उसमें देखिए गाय। ठीक है, गलत बात है भाई साहब। नारे लगाओ। भारत माता की पाकिस्तान मुफ्ती पाकिस्तान भारत भारत माता की मुफ्ती मुफ्ती भारत सरकार के साथ के खिलवाड़ हो रहा है। मैं यूपी गोरखपुर आदित्यनाथ योगी, ठीक है, ये हमारे भाई लोगों के साथ जो हो रहा है वो खिलवाड़ हो रहा है। सीधी बात है। देखो, बात है वो जो देखने वाली, बिल्कुल बात है हमारे जो भी है ना, बिल्कुल वो छवि खराब कर रही है। बिल्कुल उसको पता है हमें तो उधर सीटें निकाल लेनी है। बिल्कुल बिल्कुल निकाल लेना है। बिल्कुल, तो इधर भाजपा गया ना, गया है, कांग्रेस गया ना, क्यों? क्योंकि उसका छवि इधर खराब उसने कर दिया। भाजपा पता क्या सोच रहा है? ऑपोजिट वाले हैं। ऑपोजिट वाले नहीं है रे बाबा, इधर तो अच्छे वाले अरे बीजेपी का है। लेकिन ये सोचना चाहिए, ये बात सोचना चाहिए, ना यहाँ बीजेपी का मसला है, ना कांग्रेस का है, ना एनसी का है, ना बीजेपी का है, यह सच्चाई का है। ठीक है नहीं? भारत माता की जय, पाकिस्तान मुर्दाबाद, पाकिस्तान मुर्दाबाद। लेकिन हमारी माँ क्या, हमको चौक में गाड़ी चाहिए, जितना टाइम मर्जी लग जाए, पर हम इधर ही रहेंगे। हमको गाड़ी चाहिए और हमारी माँ पूरी करो, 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 हमारी माँ पूरी करो, पूरी करो, पूरी करो, हमारी माँ पूरी करो, हमारी माँ पूरी करो। पाकिस्तान मुर्दाबाद, पाकिस्तान मुर्दाबाद, मुफ्ती बंद करा दी, साली सीबीआई जांच करा। हमारा भाई हमें हिंदुओं को बदनाम करते हैं। हिंदू को बदनाम करते हो क्यों भाई? इधर सीबीआई जांच मांगते, ये मीडिया वाले नहीं दिखाते जो सीबीआई जांच मांगते। हिंदू को बदनाम उसने कर दिया। अरे भाई सीबीआई जांच करो, उधर देखो कौन बदनाम है कौन नहीं है, सब साफ आएगा, पूरा साफ निकलेगा ना। ये क्यों छुपा रहे हैं? मोदी, हमको और कुछ नहीं चाहिए, हमको सिर्फ सीबीआई जांच करो। गाड़ी चाहिए और कुछ नहीं चाहिए। तुम केंद्र में बैठे हो और हमारी जो वो बोल रहे हैं गाड़ी चाहिए, उनको ये परमिशन हमारी माता है। अरे भाई हम बोल रहे सीधे सर, जब भी देखते हैं ना गवर्नमेंट जब भी गलत करती है। एक बात बताऊं, इसने अपना काम कर गई, उधर सीटें निकाल जाएगी। कहाँ पर? श्रीनगर में। इधर कौन मरेगा? हिंदू भाई। हिंदू भाई भी नहीं मरेंगे। गलती कर दी है मोदी को वोट देके। ठीक है, अब मोदी का 26 साल हमारे खानदान राजपूतन से हूँ, सूर्यवंशी, यूपी गोरखपुर आदित्यनाथ का पूरा हम सब